ये बारिश का पानी इधर ठहरा हुआ है थोड़ा बहुत। ये सामने देखें, वहाँ का जो खूबसूरत नज़ारा है वो भी आपको चल के दिखाते हैं। नेचर की वीडियो बनानी पड़ती है, आप लोगों को तो पता है। वो सामने जो है ना बस्ती सिटी तौसा शरीफ है, वो सामने। तो ये आप लोग देख रहे हैं कि जब बारिश आई थी ना, जब बारिश का जो पानी निकलता रहा, ये अंदर से जाकर जो ना वो उस साइड से जाकर निकला है। इनको जो है ना सेट करने के लिए इन लोगों ने जो ना, ये देखिए सामने ट्रैक्टर लगा हुआ है आपके पास, आपको इसके पास ले चलते हैं, इसका भी विज़िट कराते हैं। ये बारिश के बाद का जो पानी है ना, ये बारिश के बाद का पानी नहीं है बल्कि सीवरेज का पानी है। ये सीवरेज का पानी सीधा यहाँ पर आता है, इधर एक खाला बना हुआ है इस साइड से, वो सीधा यहाँ इस तरफ से इस तरफ आ जाता है। तो ये ट्रैक्टर वगैरह इन लोगों ने लगाए हुए हैं प्लाट वगैरह को सीधा करने के लिए। कुछ दिन बाद यहाँ पर कोई फसल वगैरह उगाएंगे। वो दरख्त भी नीचे गिर गया, आप लोग देख रहे हो। ये देखें ट्रैक्टर लगा हुआ है जी। वो सामने जो है ना, वो अपने छोटी सी कोठी बनाई हुई है उन लोगों ने। तो उसकी जो है ना वो छत के ऊपर जो है ना वो कीचड़ वगैरह डाल रहे हैं, बारिश की वजह से वो शायद लीक हो गई थी। तो जी ये देखें।